दोस्तों, आज हम एक और यूज़फुल प्रोडक्ट के बारे शेयर करना चाहते हैं। बहुत बार बाहर की आवाज़ों के चलते हम रात को सो नहीं पाते। आवाज़ें अंदर से भी आ सकती हैं, किसी के स्नोरिंग या खर्राटे मारने से। ऐसा भी हो सकता है कि हम सो नहीं रहे पर पढ़ रहे हैं और घर में शोर शराबों के चलते हम अपने काम में ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। इन सब प्रॉब्लम्स के लिए एक सिंपल सस्ता प्रोडक्ट है ईयर प्लग्स। इसमें दोनों कानों के लिए 2 स्पॉन्ज हैं जो एक रस्सी से जुड़े हुए हैं। यह स्पॉन्ज दबाकर कान में घुसाएं। स्पॉन्ज कान में जाकर फैल जाता है या एक्सपैंड हो जाता है। इससे बाहर की आवाज़ें हमें नहीं आती और हम आराम से पढ़ पाते हैं या सो पाते हैं। यह अलग अलग रेंज में आती हैं। ये वाला ईयर प्लग तो केवल 20 रुपए का है। इस बेहतरीन प्रोडक्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। थैंक यू।